हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू BLJDAV सेंट्रेरी पब्लिक स्कूल जाखल मंडी ऑनलाइन क्लासेस। टुडे आई एम डिस्कसिंग द क्विज ऑफ चैप्टर 2 फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया। आवर फर्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग is responsible for the variation in the color of soil in different parts of India. Option A, difference in rock formation. Option B, weathering. Option C, erosion and deposition. And option D is land use. The right answer is option A, difference in rock formations. Our second question is, which of the following has not been a factor in the creation and modification of India's relief features? Option A, geological formations. Option B, population density. Option C, weathering. And option D, erosion and deposition. The right answer is population density. Which of the following is a plausible theory presented by earth scientists to explain the formation of continents and oceans and the various landforms? Option A is theory of motion. Option B, theory of plate tectonics. Option C, theory of evolution. And option D, theory of relativity. The right answer is theory of plate tectonics. Our fourth question is, according to the theory of plate tectonics, the earth's crust is formed of how many major plates? Option A, 3. Option B, 5. Option C, 7. And option D, 10. The right answer is option C, 7. According to the theory of plate tectonics, the earth's crust is made up of 7 major and 18 minor plates. Our fifth question is, according to the theory of plate tectonics, the movement of the plates results in some geological activities. Which one of the following is not such a geological activity? Option A, volcanic activity. Option B, folding. Option C, faulting. And option D, glaciation. The right answer is option D, glaciation. Sixth question. According to the theory of plate tectonics, when some plates come towards each other, which of the following is formed? Option A, convergent boundary. Option B, divergent boundary. Option C, transform boundary. And option D, colliding boundary. The right answer is convergent boundary. According to the theory of plate tectonics, when some plates move away from each other, पिछले क्वेश्चन में हमने पढ़ा था comes towards each other, जब प्लेट्स एक दूसरे के नज़दीक आती हैं, और इस क्वेश्चन में पूछा है when some plates move away from each other, which of the following is formed? किस तरह की बाउंड्री बनती है? ऑप्शन ए कन्वर्जेंट बाउंड्री, ऑप्शन बी डाइवर्जेंट बाउंड्री, ऑप्शन सी ट्रांसफॉर्म बाउंड्री, एंड ऑप्शन डी नन ऑफ द अबव। द राइट आंसर इज ऑप्शन डी, डाइवर्जेंट बाउंड्री। एट्थ क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू द थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स, इन द इवेंट ऑफ टू प्लेट्स कमिंग टूगेदर, विच ऑफ द फ्लोइंग इज नॉट पॉसिबल? Option A, the plates may collide and crumble. Option B, the plates may move horizontally past each other. Option C, the plates may form divergent boundary. And option D, one plate may slide under the other. The right answer is the plates may form divergent boundary. Our next question is, according to the theory of plate tectonics, what have been the effects of the movement of the plates? Option A, change in the position and size of continents.
ऑप्शन बी फॉर्मेशन ऑफ ओशन बेसिन्स, ऑप्शन सी इवोल्यूशन ऑफ द प्रेजेंट लैंडफॉर्म्स एंड रिलीफ ऑफ इंडिया, एंड ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव। द राइट आंसर इज ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव। क्वेश्चन 10, ए लैंडमास बाउंडेड बाय सी ऑन थ्री साइड्स इज रेफर्ड टू एज, ऑप्शन ए कोस्ट, ऑप्शन बी आइलैंड, ऑप्शन सी पेनिनसुला, एंड ऑप्शन डी नन ऑफ द अबव। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी पेनिनसुला। ए लैंडमास बाउंडेड बाय सी ऑन थ्री साइड्स इज नोन एज पेनिनसुला। ए लैंडमास बाउंडेड बाय सी फ्रॉम ऑल साइड्स इज नोन एज आइलैंड। 11th क्वेश्चन, विच ऑफ द फ्लोइंग डिवीजन ऑफ इंडिया हैज द ओल्डेस्ट लैंडमास, ऑप्शन ए हिमालयाज, ऑप्शन बी नॉर्थन प्लेन्स, ऑप्शन सी पेनिनसुलर प्लेट्यू, एंड ऑप्शन डी द इंडियन डेजर्ट। द राइट आंसर इज द पेनिनसुलर प्लेट्यू। अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज द पेनिनसुलर प्लेट्यू ऑफ इंडिया इज द पार्ट ऑफ विच ऑफ द फ्लोइंग लैंड मास, ऑप्शन ए अंगारा लैंड, ऑप्शन बी गोंडवाना लैंड, ऑप्शन सी टेट्स, ऑप्शन डी यूरेशियन प्लेट। द राइट आंसर इज ऑप्शन बी गोंडवाना लैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज और कंटिनेंट्स वाज नॉट अ पार्ट ऑफ द एंशिएंट लैंड मास ऑफ गोंडवाना, ऑप्शन ए इंडिया, ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी यूरोप, एंड ऑप्शन डी साउथ अमेरिका। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी यूरोप। अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज द नॉर्थवार्ड ड्रिफ्ट ऑफ द इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट रिजल्टेड इन इट्स कोलिशन विद द मच लार्जर यूरेशियन प्लेट, विच ऑफ द फॉलोइंग वाज द रिजल्ट ऑफ दिस कोलिशन, ऑप्शन ए गोंडवाना लैंड स्प्लिट इन टू ए नंबर ऑफ प्लेट्स, ऑप्शन बी कंटिनेंट्स ऑफ यूरोप एंड एशिया वर फॉर्म्ड, ऑप्शन सी सेडिमेंट्री रॉक्स अक्यूमुलेटेड इन द टीथ्स जस्ट लाइन वर फोल्डेड, एंड ऑप्शन डी इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया वर फॉर्म्ड। जब इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट गोंडवाना लैंड से अलग हुई थी और यूरेशियन प्लेट से जाके मिली थी तो इनमें से कौन सी एक्टिविटी हुई थी? द राइट आंसर इज ऑप्शन सी सेडिमेंट्री रॉक्स अक्यूमुलेटेड इन द टीथ्स जस्ट लाइन वर फोल्डेड। सेडिमेंट्री रॉक्स अक्यूमुलेट हुई थी और जो टीथ्स जस्ट लाइन था वो फोल्ड हो गया था और हिमालयाज की और जो न्यू माउंटेन्स हैं उनकी फॉर्मेशन हुई थी। अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग फिजियोग्राफिक डिवीजन ऑफ इंडिया वॉज फॉर्म्ड आउट ऑफ अक्यूमुलेशन इन द टीथ्स जस्ट लाइन, इनमें से कौन सी फिजियोग्राफिक डिवीजन बनी थी जब इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट गोंडवाना लैंड से अलग होके यूरेशियन प्लेट से मिली थी? ऑप्शन ए हिमालयाज, ऑप्शन बी नॉर्थन प्लेन्स, ऑप्शन सी पेनिनसुलर प्लेट्यू, एंड ऑप्शन डी इंडियन डेजर्ट। द राइट आंसर इज ऑप्शन ए द हिमालयाज। अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज द हिमालयन अपलिफ्ट आउट ऑफ द टीथ सी एंड सब्सिडेंस ऑफ द नॉर्थन फ्लैंक ऑफ द पेनिनसुलर प्लेट्यू रिजल्टेड इन द फॉर्मेशन ऑफ अ लार्ज बेसिन, विच ऑफ द फॉलोइंग फिजियोग्राफिक फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया वॉज फॉर्म ड्यू टू फिलिंग अप दिस डिप्रेशन, ऑप्शन ए द हिमालयाज, ऑप्शन बी द नॉर्थन प्लेन्स, ऑप्शन सी पेनिनसुलर प्लेट्यू, एंड ऑप्शन डी द कोस्टल प्लेन्स। द राइट आंसर इज ऑप्शन बी द नॉर्थन प्लेन्स। अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज जियोलॉजिकली विच ऑफ द फॉलोइंग फिजियोग्राफिक डिवीजन ऑफ इंडिया इज सपोज टू बी वन ऑफ द मोस्ट स्टेबल लैंड ब्लॉक्स, ऑप्शन ए द हिमालयाज, ऑप्शन बी द नॉर्थन प्लेन्स, ऑप्शन सी द पेनिनसुलर प्लेट्यू, एंड ऑप्शन डी द इंडियन डेजर्ट। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी द पेनिनसुलर प्लेट्यू। अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज 18th क्वेश्चन, फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ जियोलॉजी विच ऑफ द फ्लोइंग फिजियोग्राफिक डिवीजन ऑफ इंडिया इज कंसिडर्ड टू बी एन अनस्टेबल जोन, ऑप्शन ए द हिमालयन माउंटेन, ऑप्शन बी द पेनिनसुलर प्लेट्यू, ऑप्शन सी
द इंडियन डेजर्ट एंड ऑप्शन डी इज द आइलैंड्स. द राइट आंसर इज ऑप्शन ए द हिमालयन माउंटेन्स. आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग आर यंग फोल्ड माउंटेन्स. ऑप्शन ए द अरावलीज, ऑप्शन बी द नीलगिरीज, ऑप्शन सी द हिमालयाज एंड ऑप्शन डी इज सह्याद्री. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी द हिमालयाज. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग फिजिकल फीचर फॉर्म्स ए नेचुरल बैरियर टू द नॉर्थ ऑफ इंडिया. ऑप्शन ए कुमाऊं माउंटेन्स, ऑप्शन बी प्लेट्यूज ऑफ तिब्बत, ऑप्शन सी रिवर ब्रह्मपुत्र, ऑप्शन डी द हिमालयाज. द राइट आंसर इज द हिमालयाज. हिमालयाज एक्ट एज अ नेचुरल बैरियर और प्रोटेक्टर ऑफ नॉर्थन पार्ट ऑफ इंडिया. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज द हिमालयाज कंसिस्ट ऑफ थ्री पैरेलल रेंजेस इन इट्स लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द नेम ऑफ नॉर्थन मोस्ट रेंज. ऑप्शन ए द हिमाद्री, ऑप्शन बी द हिमाचल, ऑप्शन सी शिवालिक एंड ऑप्शन डी इज द पूर्वांचल. द राइट आंसर इज ऑप्शन ए द हिमाद्री. द हिमाद्री इज द नॉर्थन मोस्ट रेंज ऑफ हिमालयाज. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच पार्ट ऑफ द हिमालयाज इज पेरेनियली स्नो बाउंड. ऑप्शन ए द ग्रेट हिमालयाज और हिमाद्री, ऑप्शन बी लेसर हिमालयाज और हिमाचल, ऑप्शन सी शिवालिक्स एंड ऑप्शन डी पूर्वांचल. द राइट आंसर इज द ग्रेट हिमालयाज और हिमाद्री. ग्रेट हिमालय को हिमाद्री भी कहा जाता है. इस पार्ट पे सारा साल स्नो रहती है और इसी पार्ट से ही जो रिवर्स का ओरिजिन होता है. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द हाईएस्ट पीक इन इंडिया. ऑप्शन ए माउंट एवरेस्ट, ऑप्शन बी कंचनजुंगा, ऑप्शन सी नंगा पर्वत एंड ऑप्शन डी नंदा देवी. द राइट आंसर इज ऑप्शन बी कंचनजुंगा. हाईएस्ट पीक ऑफ हिमालय इज माउंट एवरेस्ट दैट इज इन नेपाल, बट हाईएस्ट पीक ऑफ हिमालय इन इंडिया इज कंचनजुंगा. नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ माउंटेन पास इन द ग्रेट हिमालयाज. ऑप्शन ए बारालपचाला शिपकिला, ऑप्शन बी नथुला, ऑप्शन सी खैबर पास, ऑप्शन डी जोजीला एंड लिपू लेक. द राइट आंसर इज खैबर पास. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट आर लेसर हिमालयाज नोन एज. लेसर हिमालयाज ऑप्शन ए हिमाद्री, ऑप्शन बी हिमाचल, ऑप्शन सी शिवालिक एंड ऑप्शन डी पूर्वांचल. द राइट आंसर इज ऑप्शन बी हिमाचल. हियर इज मेंशन्ड रॉन्ग. द लेसर हिमालयाज हिमाचल इज नोन एज लेसर हिमालयाज. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फ्लोइंग रेंजेस आर नॉट अ पार्ट ऑफ लेसर हिमालयाज और हिमाचल. ऑप्शन ए पीर पंजाल, ऑप्शन बी दौलाधर, ऑप्शन सी महाभारत एंड ऑप्शन डी कैमेट. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी कैमेट. कैमेट इज नॉट अ पार्ट ऑफ लेसर हिमालयाज और हिमाचल. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन विच डिवीजन ऑफ द हिमालयाज आर द फेमस वैलीज ऑफ कश्मीर कांगड़ा एंड कुल्लू लोकेटेड. ऑप्शन ए हिमाद्री, ऑप्शन बी हिमाचल, ऑप्शन सी शिवालिक्स एंड ऑप्शन डी द दून्स. द राइट आंसर इज द हिमाचल. कश्मीर कांगड़ा एंड कुल्लू दिस फेमस वैलीज आर लोकेटेड इन द हिमाचल रेंज ऑफ हिमालयाज. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग रेंज ऑफ हिमालयाज आर कंपोज्ड ऑफ अनकंसोलिडेटेड सेडिमेंट्स ब्रॉट डाउन बाय रिवर्स. ऑप्शन ए द पीर पंजाल रेंज, ऑप्शन बी द कराकोरम रेंज, ऑप्शन सी द शिवालिक्स, ऑप्शन डी द लद्दाख रेंज. द राइट आंसर इज द शिवालिक्स. अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज
द लॉन्गिट्यूडनल वैलीज लाइंग बिटवीन लेसर हिमालयस एंड शिवालिक्स आर नोन एज ऑप्शन ए कांगड़ा वैली, ऑप्शन बी पटकईबम, ऑप्शन सी पासीज एंड ऑप्शन डी दूंस. द राइट आंसर इज दूंस. अवर लास्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट द डिविजन्स ऑफ द हिमालयाज आर डेमोक्रेटेड बाय रिवर वैलीज. द पार्ट ऑफ द हिमालयाज लाइंग बिटवीन द सतलुज एंड काली रिवर्स इज नोन एज ऑप्शन ए पंजाब हिमालयाज, ऑप्शन बी कुमाऊं हिमालयाज, ऑप्शन सी नेपाल हिमालयाज एंड ऑप्शन डी असम हिमालयाज. द राइट आंसर इज ऑप्शन बी कुमाऊं हिमालयाज. द डिवीजन बिटवीन सतलुज एंड काली रिवर्स इज नोन एज कुमाऊं हिमालयाज. थैंक्स.